माइलो बता की होया? तुझे कुछ हुआ है? बता मुझे। मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं बचा, मुझे समझ जाना चाहिए था। पर मैं खुशकिस्मत हूं एडी। मुझे एक बहुत अच्छी बीवी मिली। मैंने एक सुकून भरी जिंदगी जी जो हर किसी को नसीब नहीं होती। बस हमेशा तेरी कमी खटकती थी, इसीलिए मैं तेरे घर आया और अब मैं सुकून से मर सकता हूं।